कॉकरोच निकला इंसान के लंग से। सांस लेने में प्रॉब्लम के चलते डॉक्टर के पास जाने पर हुआ बड़ा खुलासा। केरला के कोची से ये खबर सामने आ रही है, जहां पर एक शख्स को सांस लेने में प्रॉब्लम होने लगी और वो शख्स हॉस्पिटल गया, जहां डॉक्टर को चेकअप के दौरान पता चला कि शख्स के लंग्स में कॉकरोच है, जिससे सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है। कोची के अमृथा हॉस्पिटल का ये मामला बताया जा रहा है, जहां डॉक्टर ने 55 साल के शख्स के लंग से सेंटीमीटर का कॉकरोच निकाला। फिलहाल पेशेंट की हालत ठीक बताई जा रही है और ये भी बताया जा रहा है कि उसे डिस्चार्ज कर दिया गया है, डिस्चार्ज कर घर भेज दिया गया है।